आज तो निशु की थार बहुत खराब बीत गई। आज तो निशु की थार की रेल बना दूंगा। अच्छा बहादुर गद्दी, तुम्हारी इतनी औकात, तुम मुझे चैलेंज दे रहे हो। गलती से अगर मैं थोड़ा सा भी झटका दे दिया तो गस्ती हुए जाओगे। अच्छा बेटा, मैं ट्रैक्टर हूँ और तुम थार हो, तो मैं तुम्हें बढ़िया आराम से खींच सकता हूँ। अरे बेटा, औकात बोल रहे हो क्या? तुम जैसे ट्रैक्टर की तो बहुत आए हमारे यहाँ, मगर मेरा कुछ नहीं उखाड़ पाए। अगर मैं ट्रैक्टर को खींच दिया तो कमेंट में लिखना है मिस निशु भाई देखो तो इनकी औकात हमको बता दे।